मेरे प्यारे राहुल जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। राहुल जी, आपके नाम को होठों पर सजाया है मैंने, कि राहुल जी आपके नाम को होठों पर सजाया है मैंने, आपके रूह को दिल में बसाया है मैंने। दुनिया तुमको ढूंढते ढूंढते हो जाएगी पागल, कि दुनिया तुमको ढूंढते ढूंढते हो जाएगी पागल, दिल के ऐसे कोने में छुपाया है मैंने।